व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं होप करता हूं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम एक और धमाकेदार वीडियो के संग आ चुके हैं, तो देर न करते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड की, जो आज हमारे पे दो कंपनी के मैकेनिकल कीबोर्ड है, एक एचपी का है और एक रैपो का है। देरी ना करते हुए इनकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले अनबॉक्सिंग करते हैं HP GK400Y मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड की। गाइस आप देख सकते हैं ये हमारा कीबोर्ड है, कुछ ऐसा काफी अच्छा कीबोर्ड मिलता है, काफी सुंदर कीबोर्ड है ये। बात तो सही है। ये इसकी USB केबल है कनेक्ट करने के लिए, और ये कुछ हमें इसकी यूजर मैनुअल मिलती है। चलिए गाइस, अब हम अपने दूसरे कीबोर्ड को अनबॉक्स करते हैं, जो रैपो कंपनी का V500 Pro कीबोर्ड है। गाइस ये इसकी यूजर मैनुअल है। ये हमारे को अपना कीबोर्ड मिलता है, काफी स्टाइलिश कीबोर्ड मिलता है। ये इसकी USB केबल है। चलिए गाइस, अब बात करते हैं इनके फीचर्स की। गाइस अब बात करते हैं इनके फीचर्स की। सबसे पहले बात करते हैं HP कीबोर्ड की। इसका जो मॉडल नंबर है वो है GK400Y मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। इसकी कनेक्टिविटी की बात करें तो USB-C केबल हमें मिलती है इसे कनेक्ट करने के लिए। इसमें हमें मल्टीपल RGB लाइट मोड्स भी मिलते हैं। इसका जो कीबोर्ड है हमें फ्लोटिंग कीबोर्ड मिलता है, बड़ा स्लीक डिजाइन मिलता है इसका। चलिए, ये हमें डस्ट प्रूफ मिलता है, और इसका जो पैनल है वो मेटल का है। वारंटी की बात करें 1 ईयर हमें इसकी वारंटी मिलती है। अब बात करते हैं अपने दूसरे कीबोर्ड की। इसका मॉडल नंबर है रैपो V500 Pro। कनेक्टिविटी की बात करें, इसमें हमें USB-A केबल मिलती है इसे कनेक्ट करने के लिए। इसके डिजाइन की बात करें, कॉम्पैक्ट एंड कॉन्फ्लिक्ट फ्री डिजाइन हमें इसमें मिलता है। इसमें हमें मल्टीपल RGB मोड्स भी मिलते हैं। इसमें हमें फ्लोटिंग कीबोर्ड भी मिलता है। 20 रुपए दोगे तो एक राज की बात बताऊंगा। हाँ, और हम इन दोनों ही कीबोर्ड को एडजस्ट कर सकते हैं। हमें इसे एडजस्ट करने के लिए यहाँ पीछे दे रखे हैं। क्या बात है। चलिए गाइस, अब मैं आपको इन्हें ऑन करके दिखाता हूँ। गाइस अब मैं कीबोर्ड को अपने सिस्टम से कनेक्ट करके दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं HP वाला कीबोर्ड अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर रहा हूँ। गाइस आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है इसकी RGB लाइट। बवाल चीज है बे। इसमें हमें काफी सारे मोड मिलते हैं। इसे चेंज करने के लिए यहाँ फंक्शन की हमें दे रखी है। हम फंक्शन की को प्रेस करेंगे और यहाँ हमें ऑप्शन इनके दे रखे हैं, तो हम ये क्लिक करेंगे तो इनकी लाइट चेंज होगी। आप देख रहे हैं गाइस, आप देख सकते हैं कितने मल्टीपल मोड्स चेंज हो रहे हैं यहाँ। गाइस यही चीज इस कीबोर्ड को बहुत ही यूनिक बनाती है। चलिए गाइज, अब मैं रैपो वाला कीबोर्ड अपने सिस्टम से कनेक्ट करता हूँ। चलिए गाइज, अब मैं इसे कनेक्ट करता हूँ। गाइज ये हमारा रैपो का कीबोर्ड है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। अरे बाबा! यहाँ रैपो की बैजिंग दे रखी है। गाइज इसमें भी हमें मल्टीपल RGB मोड्स दे रखे हैं। चलिए
मैं आपको दिखाता हूँ हम कैसे इसे चेंज कर सकते हैं। यहाँ हमें फंक्शन की दे रखी है, हम फंक्शन की को प्रेस करके यहाँ प्रेस करेंगे तो इसके मोड चेंज होंगे। आप देख सकते हैं गाइस मोड चेंज हो रहे हैं। काफी अच्छे मोड्स दे रखे हैं हमें इसमें। चलिए गाइज अब बात करते हैं इन दोनों कीबोर्ड की प्राइसिंग की। गाइज मैं होप करता हूं आपको दोनों ही कीबोर्ड का RGB लाइट इफेक्ट बहुत ही अच्छा लगा होगा। अब बात आती है प्राइसिंग की। जो HP कीबोर्ड के MRP प्राइस हैं वो है 4000 रुपीज और जो रेपो कीबोर्ड के MRP प्राइस हैं वो है 5599 रुपीज। अच्छा, अगर आप किसी स्टोर से इन दोनों को परचेज करते हैं तो आपको और बेस्ट प्राइस में मिल सकता है। अगर आपको मेरी वीडियो भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। मिलते हैं ऐसी और धमाकेदार वीडियो के साथ। टेक केयर, गुड बाय। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय।